दोस्तों, यह लड़का घर से बाहर चला जाता है और बिल्ली को घर पर ही छोड़ देता है। इस लड़के की इस बात से बिल्ली निराश होती है और घर में दोबारा से वापस चली जाती है। जब इस लड़की ने बिल्ली को घर में घूमते हुए देखा तो वह थोड़ा सा हैरान तो हुई, लेकिन लड़की के पास बिल्ली जाती है और उससे प्यार बांटने लगती है। थोड़ी देर बाद बिल्ली को वोमिटिंग होने लगती है। लड़की इस बात को देखकर बिल्कुल चक्कर में पड़ जाती है। वह बिल्ली को लेकर तुरंत डॉक्टर के पास पहुंच जाती है। डॉक्टर बिल्ली का इलाज करने के लिए बहुत सही से चेकअप करते हैं तो उसमें बिल्ली के पेट में जो कमी थी वो पता लग जाती है। डॉक्टर लड़की को बिल्ली को एक गोली चाटने के लिए दे देते हैं। बिल्ली लगातार इस गोली को चाटती रहती है और कुछ दिन के बाद सही हो जाती है। उसके बाद लड़की बिल्ली को बेइंतहा प्यार करती है।